गर्मी के मौसम में तो दिल करता है कोई इस तरह की चीज़ बनाए कि जल्दी जल्दी से हम किचन में जाएं और झटपट से ना वो तैयार हो जाए और बहुत ज़्यादा ना उसके पास खड़े होना भी ना पड़े। तो आज बारी आई थी मसर बनाने की। अच्छा, आज मैं बनाने लगी थी साबुत मसर, जो कि बन के बहुत ही मज़ेदार तैयार होते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है, हर कोई अपने तरीके से खाना बनाता है, लेकिन मैं किस तरह से बनाती हूँ मैं आपको भी बताती हूँ। मैंने सिंपल मसरों को अच्छी तरह से 3 से 4 पानी वॉश किया। उसके बाद मैंने इसको कुकर के अंदर डाल के नमक, मिर्च और हल्दी डाल दी, साथ में 2 साबुत मिर्चें डाल के इसको प्रेशर कुकर लगा दिया। उतनी देर में मेरा आटा भी गूँदने वाला पड़ा हुआ था। मैंने जल्दी जल्दी से आटा गूँध दिया। आटे को गूँध के मैंने थोड़ी देर से 10 से 15 मिनट के लिए इसको मैंने फ्रिज में रख दिया, ताकि जितनी देर में मेरे मसर तैयार हो जाएंगे उसके बाद जो है ना मैं रोटियां बना लूँगी, क्योंकि 10-15 मिनट के बाद हम बनाए ना तो बहुत ही अच्छी रोटी बनती है। अच्छा, मसर का मैंने कुकर खोल लिया और 15 मिनट इसको लाजमी आपने प्रेशर लगाना है, फिर बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं। अब दूसरी साइड पर जो मैं इसका तड़का बनाऊँगी, मैंने एक पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल लिया। इसके अंदर मैंने कटा हुआ लहसुन डाल दिया। जो लहसुन है ना वो हल्का सा गोल्डन हो जाए तो हम जो है ना इसके अंदर अदरक पिसा डाल देंगे। बस ये 3 चीज़ें इसके अंदर जाएंगी और इसके साथ ही मैं जो है ना हरी मिर्च को भी इसके अंदर डाल दूँगी। हरी मिर्च को डालने के बाद जो है ना 1 चम्मच ज़ीरे का भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। ये मज़ेदार सा मेरा मसर का जो तड़का है ना तैयार हो गया। आप चाहें तो इसके अंदर प्याज भी, अक्सर लोग इस प्याज का भी तड़का लगा लेते हैं, लेकिन प्याज के तड़के वाले मसर जो है ना वो मुझे अच्छे नहीं लगते। मैं तो हमेशा इसी तरह से जो है ना वो बनाती हूँ। बस ये तड़का फिर बना के आपने मसर के अंदर डाल देना है। ये देखिए कितना अच्छा ऑयल भी इसके ऊपर आ चुका है। अच्छा, लास्ट में जो है ना वो मैं इसके अंदर गरम मसाला डाल दूँगी और साथ में इसके अंदर काली मिर्च डाल दूँगी। इसके साथ आप चाहें तो बॉयल चावल बना लें, जो कि मसरों के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। वैसे मैंने आज ना इसके साथ जो है ना वो रोटी बनाई थी। ये वाला सालन जो है ना आपका 15 मिनट से में झटपट से तैयार हो जाता है। और ये देखिए मेरा मज़ेदार से जो मसर है ना वो तैयार हो चुके हैं। आप चाहे तो इसे चावलों के साथ सर्व करें, रोटी के साथ सर्व करें। मैंने तो इसके साथ आज रोटी ही बनाई थी। इतनी देर में मेरा आटा भी सेट हो गया था। मैंने जो है इसके साथ जो गरम गरम रोटियां जल्दी जल्दी से वो बना ली। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को मस्त सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और अगर आप टिकटॉक पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को आपने लाजमी फ़ॉलो करना है। बाय बाय।